तरह से बादल लगा हुआ है। हिजो बेलुका चाहिँ हामीहरू यहीँनिर ल्यान्डिङ भएको थियो है, र यहीँबाट अब लाग्न लागेको बिहान 6 बजिसक्यो है। अब यहीँ सुतेको हिजो हामी 4टा गाडी र अब उठेर लाग्ने हो। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग, नमस्कार, कैसे हो आप सब? आई होप आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और मैं भी बहुत ही बढ़िया हूँ गाइज। तो शुरू करते हैं आज के ब्लॉगिंग। तो गाइज अभी मैं फिलहाल रोलोक में हूँ और पीछे में देख सकते हैं आप लोग वाटरफॉल्स। तो रात में हम लोग रास्ते में सोया था, अभी वहाँ से उठ के आया है। सबसे पहले तो गुड मॉर्निंग है। तो गाइज शुरू करते हैं आज के ब्लॉगिंग। तो वीडियो में अंतिम तक बने रहेगा। तो गाइस मौसम बड़ा सुहाना है, देखिए आप लोग। दिल्ली तो लोड का ज़्यादातर खाली गाड़ी में ब्लॉगिंग स्टार्ट होता है। आज रास्ते में सोया था रात को, इसलिए सुबह आज पहली बार शायद लोड गाड़ी से ब्लॉग को स्टार्ट कर रहा है। और यहाँ से दिखाई देने वाला खूबसूरत सा नज़ारा भी आप लोग देख सकते हैं गाइस। देख सकते हैं गाइस नीचे का नज़ारा बहुत ही अच्छा है, सुंदर सा है। प्राकृतिक सुंदरता से परिपूर्ण है। जरूर आप लोगों को एक बार हमारा शिलांग को विजिट कर लेना चाहिए। चमचमाता हुआ, नाचता हुआ, खिलता हुआ पहाड़, पूरा हरा भरा है, ग्रीनरी। दोस्तों अभी मैं पहुंचने वाला है एस गोलाई, और अनलोड करने के लिए मेरे को थोड़ा लगभग 7-8 किलोमीटर ऊपर जाना है। तो गाइस देख सकते हैं आप लोग बादल खिलखिलाता हुआ, बादल खिल रहे हैं नीचे में भी, आप लोग देखिए। देख सकते हैं दोस्तों, तो बादल कुछ इस तरह से लगा हुआ है पहाड़ों में, बहुत ही खूबसूरत देखने को मिल रहा है। आई होप आप वीडियो को ज़रूर एंजॉय कर रहे होंगे, और वीडियो अच्छे लगेगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और पेज से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए। तो दोस्तों अभी यहाँ से चिचेढूंगा से आप लोगों को, चिचेढूंगा का जो व्यू पॉइंट है वहाँ से आप लोगों को व्यू दिखा रहा हूँ। तो देखिए किस तरह से बादल लगा हुआ है पहाड़ों में, बहुत ही खूबसूरत देखने को मिल रहा है। और जैसे कैमरा से तो इतना अच्छा नहीं दिखेगा, फिर भी आप लोग ये व्यू को आँख से देखेंगे तो, रियल आँख से देखेंगे तो बहुत ही इंजॉय करोगे। और एक बार इसलिए ज़रूर शिलांग विजिट कीजिए। और ये है चिचेढूंगा। गाइस अभी मैं नेशनल हाईवे 10 में प्रवेश कर चुका हूँ, और अभी मैं काली जोड़ा के क्रॉस करके थोड़ा आगे बागपुल के ओर बढ़ो, और बागपुल से लेफ्ट लेंगे और लेफ्ट लेके सीधा जाएंगे ओथलाबाड़ी।
नीचे देख सकते हैं तिस्टा नदी बह रहे हैं। खोलाको गति बढेर आयो है साथीभाइ हो। लो है अहिले चाहिँ नपसौँ है खोला। गाडी लोड गर्नुमा गाडीहरू एकदम भिडभाड छ। यता पनि सबै जग्गा। यहाँ मात्र अलिक सुक्खा भएकोले तल्लोपट्टि ठुलो खोलामा पुरा पानी छ, त्यही भएर खोला हो। तपाईँहरू देख्नु पुरा डिम भरिएको छ है। उपरतिर बगेको हेर्नु सक्नुहुन्छ तपाईँहरू। ट्र्याक्टरहरू फसिएर किनभने गाडीमा गाडी त पस्नु सक्ने कुरै छैन खोलाभित्र। एकदमै ठुलो भएको छ खोला।